हेलो दोस्तों, सोते समय खर्राटे लेना आम है, लेकिन अगर आप रोजाना खर्राटे ले रहे हैं तो इसका अर्थ क्या है? कहीं ये किसी बीमारी का संकेत तो नहीं? ये आपके लिए जानना बेहद ही जरूरी है। तो आइए जानते हैं। जो लोग रात में लंबे समय तक खर्राटे लेते हैं उन्हें हाइपरटेंशन या हाई ब्लड प्रेशर होने का खतरा ज्यादा होता है। एक आंकड़े के मुताबिक 83% पुरुष और 71% महिलाओं में यह समस्या काफी नॉर्मल है। हल्के या कभी कभार खर्राटे लेना आमतौर पर चिंता का कारण नहीं होता है। हालांकि लंबे समय तक खर्राटे लेने से स्ट्रोक और हार्ट अटैक जैसी कुछ सेहत से जुड़ी स्थितियों का जोखिम बढ़ सकता है। जब हम खर्राटे लेते हैं तो ऐसे में नींद की कमी भी देखने को मिलती है, जिसका असर पूरी शरीर पर पड़ता है। इससे सेहत भी खराब होती है। इसके चलते डायबिटीज, ब्लड प्रेशर और दिल से जुड़ी बीमारियां होने लगती है। यह समस्या बढ़ती जाती है और आखिर में मरीज को ब्रेन स्ट्रोक हो सकता है। ऐसे में यह कहा जा सकता है कि रोजाना रात में सोते समय खर्राटे लेना एक गंभीर बीमारी का संकेत हो सकता है। आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।